Everyone, Makar Sankranti is an Indian festival. We all celebrate it with a different name and different style. Makar Sankranti is also called before Makar Sankranti there is a Baisakhi, okay, and after 4 days there. Shall I start? Good morning, everyone. Today I am going to tell you about Makar Sankranti festival. So Makar Sankranti is a festival of Hindus. Mostly it is celebrated all over the India by different names in different states. In Maharashtra and Goa it is called as Peda Podanga or Makar Sankranti. And Punjab it is called as Lohri. In Bihar it is called as Magh Bihu. People celebrate this festival in their different style in different states with their culture. Today we are going to celebrate Makar Sankranti. Yes, so kiddos, can you tell me why do we celebrate Makar Sankranti? Does anyone know? No? Okay, let me tell you. So Makar Sankranti is a harvest festival. Come on, tell me. It is a harvest festival. So this is the time the crops are ready and the farmer cut the crop and put them in the truck and send crops to the market for. What is the harvest festival and why we are celebrating harvest festival? Harvest festival, the different people are having name them different. Okay. Today, why are we celebrate this festival? Actually, harvest is the new crop. Ready to grow crops to cut them and gather. It is a God's worship, and all are celebrated this festival in Hindu. Maharashtra is celebrating Makar Sankranti. Shall I start? Good morning, everyone. Today I am going to tell you about the information about Makar Sankranti festival. Do you guys know why do we celebrate the Makar Sankranti? No. Don't worry, I will tell you. So Makar Sankranti is a festival which comes in the first January, the year's first month. It comes on the 14th or 15th January only. Okay? So Makar Sankranti is a festival in different states celebrated as a different way. So Makar Sankranti, why do we celebrate Makar Sankranti? On Makar Sankranti day, the goddess Sankranti was killed the asur Shankarasur. That's why we celebrated the Makar Sankranti. How celebrate Makar Sankranti? I'm telling you in Hindi Makar Sankranti. So हमारे यहाँ मकर संक्रांत क्यों मनाई जाती है? तो my native place जुन्नर शिवाजी महाराज birth place. तो हमारे यहाँ मकर संक्रांत ऐसे सेलिब्रेट करते हैं कि वहाँ पे उस दिन सूर्य का उत्तरायण होता है तो मकर राशि में प्रवेश करता है उस दिन. तो और उस दिन हमारे यहाँ कूल और चने दाल की और पूरन पोली बनाते हैं, वो दूध के साथ खाते हैं वहाँ पे. और सब उस दिन नए कपड़े पहनते हैं, सूर्य की पूजा करते हैं. सूर्य की पूजा करने के बाद हम कुछ तिल या कपड़ों का कुछ दान देने से हमें उस दिन पुण्य का फल मिलता है. सब लोग ऐसे बताएंगे कि
मकर संक्रांति। बिलकुल खाली सांगू नका आमच्या देखिए अगर ऐसे कर दिए जाएंगे खोला छोड़ेंगे ना तो उसको आएगा नहीं समान आने लग। ये नहीं फर्स्ट टाइम पहना है सर मकर संक्रांति। यू नो दैट इट इज अ फेस्टिवल ऑफ हार्वेस्टिंग राइट एंड इट्स यूजुअली सेलिब्रेटेड ऑन द 14th ऑफ जनवरी एवरी ईयर बट ऑन लीप ईयर्स इट इज सेलिब्रेटेड ऑन 15th ऑफ जनवरी। सो द फार्मर्स दे वर्क रियली हार्ड द एंटायर ईयर एंड एज नाउ दिस इज द टाइम ऑफ हार्वेस्टिंग सो द फार्मर्स एंड द पीपल दे सेलिब्रेटेड बाय सोशलाइजिंग विद देयर फैमिलीज by attending fairs मेला कहते हैं जिसको they attend fairs हाथ में ले लो रखना नीचे बच्चे को करते हैं बोर बताए बोर का मतलब जो भी हाँ उस वो रहता है उस वगैरह रहता है उसमें हाँ पालक जो भी सब्जी हरी सब्जियां वो भी जाते डालते हैं वो जाके भगवान के चरण में रखते हैं और उसको बाद में हम सबको लेडीज को उसके लेडीज को हल्दी कुमकुम करा के बांध देते हैं कि हमारे अगले दिन बाद में मकर संक्रांति के दिन हम भी जो भी लेडीज आते हैं वो 5 जनों को हम हल्दी कुमकुम करके उसको हम जो भी एक बाण लाते हैं वो बाण उनको बताने वाली हूँ हमारे घर में कैसे उसको सेलिब्रेट करते हैं वो बताने वाली हूँ। पहले तो हम भगवान को अच्छे से नए कपड़े पहनाते हैं जो भी बाल कृष्ण है अन्नपूर्णा है जो भी है उनको अच्छे अच्छे नए छोटे छोटे बड़े जैसे भगवान रहते हैं घर में उनको कपड़े पहनाते हैं। आज के दिन हम लोग गुल और तिल की रोटी बनाते हैं उसको भगवान को प्रसाद के नाम पे हम लोग उसको चढ़ाते हैं। और दूसरी बात आज के दिन हम हर कोई पूरे भारत में हर जगह पे काले रंग के कपड़े पहने जाते हैं क्योंकि ऐसे माना जाता है कि जनवरी के मिडल में भी बीच में भी बहुत ज्यादा ठंडी रहती है। और बताते हो कि हमारे यहाँ संक्रांति कैसे मनाते हैं जनरली हम महाराष्ट्र में सब सेम जैसे एक जैसे मनाते हैं और जैसे आ फ्रेंड टीशा सेट की हम काइट उड़ाते हैं। काइट का मतलब क्या है इट इज एक्चुअली कि हमारी बॉडी को सनलाइट ज्यादा मिलना चाहिए। ब्लैक ऋचा ने बताया ब्लैक पहनते हैं क्यों ऋचा बिकॉज वार्म ज्यादा सनलाइट हम ज्यादा ये करें क्योंकि सब कलर्स में ब्लैक कलर जो है वो सबसे ज्यादा हीट एब्जॉर्ब करता है सो वी वेयर ब्लैक ऑन दिस डे। अगेन नाउ तिलगुल अभी मैंने स्पेसिफिकली तिलगुल पे बोलने के लिए प्लान किया तो तिलगुल हम क्यों बनाते हैं
तो वो भी एक उसी का कारण है कि तिल सीसे जो है और जैगरी जो गुड़ है, इन दोनों का अलग अलग महत्व है। जैसे हम अभी फर्स्ट ऑफ ऑल संक्रांति के बारे में संक्रांति अक्रॉस द इंडिया ओके इन ऑल स्टेट्स वी सेलिब्रेट इंडिया ऐसे हल्दी कुमकुम लगाने के बाद हम लोग फूल और ये वाइन देते हैं साथ में, इसको हल्दी कुमकुम लगाते इस तरह से हम लोग देते हैं। जो भी छोटा बड़ा जो भी रहे उसको हम लोग नमस्कार करते हैं, तिल गुड़ गए गुड़ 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 गया गुड़ गुड़ मीठा मीठा बोलिए।